अगर आपको या आपके बच्चों को कफ एंड कोल्ड रहता है तो ये 6 डेली प्रैक्टिसेस कीजिए, आप खुद इसके बेनिफिट्स देख पाएंगे। दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी में नमक डालकर गार्गल करवाएं। सुबह उठने के बाद गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद डालकर बच्चों को पीने के लिए दें। याद रखें, बच्चे 1 साल से बड़ा होना चाहिए। 1 चम्मच शहद में थोड़ा सा जिंजर जूस मिलाकर दिन में बच्चों को 1 से 2 बार दें। 4th इज स्टीम। अगर बच्चों का नोज ब्लॉक है और कंजेशन ज्यादा है तो स्टीम दें। यूकेलिप्टस ऑयल डालकर देंगे तो ज्यादा बेनिफिशियल होगा। 5th इज सूप। बच्चों के खाने के टाइम पे सूप जरूर ऐड करें क्योंकि इसमें जिंजर, गार्लिक और ब्लैक पेपर जैसी चीजें जो है वो कफ एंड कोल्ड में बहुत रिलीफ देती हैं। 6th इज हल्दी दूध। रात में बच्चों को सोने से पहले हल्दी दूध देने, उनके कफ एंड कोल्ड में ना बहुत रिलीफ मिलता है उन्हें। हल्दी दूध की वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोडेड है। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी वैल्यू मिली हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करें। थैंक यू वेरी मच।